अस्सलाम वालेकुम वालेकुम। ये रही मेरी एक, क्या बोलते हैं इसको, चूज़े का बच्चा। माशाल्लाह अच्छा बड़ा हो गया। एक ये दूसरा चूज़े का बच्चा है मेरा, ये देखिए। एक ये है, दो हो गए। इसके अलावा मेरे पास है ये दो प्यारे से बर्ड्स, ये देखिए। बड़े शांति से बैठे हुए इन लोग, ये देखिए। ये देखिए कितने शांति से बैठे हुए। ओ माय गॉड, ये देखिए। इसके अलावा मेरे पास है एक ये वाला, ये तो मेरा दोस्त है, ये बहुत अच्छा है। ये देखिए शेराज, इधर आ। ये देखिए, ये मेरे दो प्यारे प्यारे लव बर्ड्स, ये देखिए।